Students, welcome back. In the last session, we studied about a property called charge. Charge is a property of matter which is responsible for all electric and magnetic phenomena. After introduction of charge, we are in a position to start the subject matter of electrostatics. But before that, let us do a simple question, simple problem, so as to recollect some of the fundamental things that we learned in the last session. So here is your problem. Suppose there is a small piece of copper having mass of 6.35 milligram. It is a small chip of copper and its mass is 6.35 milligram. This copper chip has large number of protons and large number of electrons in it. Let us assume that 0.01% of all the electrons in the piece of copper are removed by some means. Let us not worry about how it has been done. Just think that 0.01% of the entire count of electrons in this copper chip have been removed. Itne electrons ko humne remove kar diya. Now please calculate what will be charge on this piece of copper. Find charge on the copper piece. मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन दे दूं, मोलर मास ऑफ कॉपर इज 63.5 ग्राम एंड एटॉमिक नंबर ऑफ कॉपर इज 29. तो आप लोग इस क्वेश्चन को खुद से ट्राई कीजिए, इस वीडियो को यहाँ पे पॉज कर दीजिए, इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए. जब आप ट्राई कर लें तो वापस से वीडियो को प्ले कीजिए. मैं यहाँ पे इस क्वेश्चन का सोल्यूशन करता हूँ. The problem is very simple. It is based on your understanding of concept of mole that you have studied extensively in your chemistry classes. How many moles of copper atom are there in 6.35 milligram of copper? Let us first think about it. Number of moles of copper atom in the piece of copper that has been given to you will be 0.6.35 into 10 to the power minus 3 gram. I have written this mass in gram, it is milligram, 10 to the power minus 3 gram. 6.35 into 10 to the power minus 3 gram, that is the mass of copper piece that has been given to you, and the molar mass of copper is 63.5 gram. What is the meaning of molar mass? If we have got 1 mole atoms of copper, then mass of those 1 mole atoms collectively is 63.5 gram. Agar aapke paas 6.02 into 10 to the power 23 copper ke atoms ho, to un sabhi copper atoms ka collective mass 63.5 gram hota hai. Copper ke ek atom ka mass itna nahi hota. Ek mole copper atoms ka mass itna hota hai. 1 mole copper atom means 63.5 gram copper. 63.5 gram copper mein 1 mole atoms hote hain. So these many grams of copper will have so many moles of copper. So this is exactly equal to 10 raised to the power minus 4 moles. So hamare copper ke tukde mein copper ke kitne moles hain? Answer hai 10 raised to the power minus 4 moles. So how many copper atoms are there? Number of copper atoms in the piece given to us is 10 to the power minus 4 into 6.02 into 10 to the power 23, that is 6.02, 10 raised to the power 19 atoms. There are so many moles of copper atoms.
and every mole of course represents 6.02 into 10 to the power 23 particles. So overall number of copper atoms in this chip of copper, in this piece of copper, is this much. Now each and every copper atom has 29 electrons in it. There are 29 protons in every atom and equal number of electrons, 29 electrons in every atom. So number of copper atoms in this piece of copper is this many, and number of electrons in the piece of copper will be equal to 29 times of this. तो कॉपर के इस टुकड़े में टोटल इतने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टोटल इतने एटम्स हुए और हर एटम में 29 इलेक्ट्रॉन्स हैं. नाउ द क्वेश्चन सेज आउट ऑफ दीज मेनी इलेक्ट्रॉन्स 0.01% हैव बीन रिमूव्ड. सो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिमूव्ड, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिमूव्ड विल बी 0.01% ऑफ दिस नंबर, 0.01% ऑफ दिस नंबर. सो 0.01% ऑफ 29 इंटू 6.02 इंटू 10 टू द पावर 19, 29 इंटू 6.02 इंटू 10 रेस टू द पावर 19. ओके, आई विल डू द कैलकुलेशन इन माई कैलकुलेटर. 29 into 6.02 is 174.58. I am writing it as 175. 29 into 6.02 is close to 175. Now 175 into 10 raised to the power 15. How will you calculate 0.01%? 0.01 divided by 100 into this number. So 0.01 divided by 100 is 10 to the power minus 4. So 10 to the power minus 4 into this number. So it will become 175 into 10 to the power 15 electrons. Itne electrons ko copper ke is tukde se nikal diya gaya hai, remove kar diya gaya hai. Now if the copper piece has lost electron, it must have become positively charged. An electron loser becomes positively charged. तो इतने इलेक्ट्रॉन खोने पर कॉपर के इस टुकड़े पे जो पॉजिटिव चार्ज आई होगी उसकी वैल्यू होगी पॉजिटिव चार्ज acquired by the copper piece will be Ne, where N represents number of electrons removed from the piece of copper. So this into electronic charge, 175 into 10 raised to the power 15 into 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. 1.6 into 10 raised to the power minus 19 coulomb is charge present on one electron. So 175 into 1.6 gives 280. So this is 280 into 10 raised to the power minus 4 coulomb or 0.028 coulomb. This is not a small quantity of charge, let me tell you. This is a very big quantity of charge. This is quite a good amount of charge. And the fact is, it is very difficult to remove 0.01% of all the electrons from a piece of copper like that. एक कॉपर के टुकड़े से 0.01% इलेक्ट्रॉन्स को हटाना कोई आसान काम नहीं है, और अगर कर दिया आपने तो द क्वांटिटी ऑफ चार्ज दैट पर्टिकुलर पीस विल बी हैविंग इज 280 इंटू 10 टू द पावर माइनस 4 कूलम. ओके, विद दिस लेट अस स्टार्ट आवर स्टडी ऑफ electrostatics. As the name of the topic suggests, it is a study of properties and effect of static charge. Statics, something which is stationary.
electricity. The word electro has been derived from electricity, which refers to charge in this case. So electrostatics is basically study about static charges. What kind of effect static charges have on their surrounding? That is the subject matter of electrostatics. So electrostatics is the study of effect of static charges. Let me tell you about the fundamental question that we will be basically investigating into in this chapter. In this particular chapter, what is our aim? What do we want to learn? What exactly are we going to do? Answer to this question is here. Suppose Q1, Q2, Q3, etc., there might be many more. These are some fixed charges. These are charges which have been held fixed by someone. There is a group of static charges, fixed charges. We will call these charges as source charges. Now, there is one another charge placed somewhere near these source charges. Let us call this charge as test charge. The fundamental question that we will be investigating into in this particular chapter is that we wish to calculate, we wish to know how much force this charge will experience in presence of all these static charges. जिस क्वेश्चन का आंसर हम इस चैप्टर में ढूंढ रहे हैं वो क्वेश्चन ये है कि हमें एक ग्रुप ऑफ स्टैटिक चार्जेस दिया गया है और हम जानना चाहते हैं कि ये सभी स्टैटिक चार्जेस मिल करके, ऑल ऑफ देम टुगेदर मिल करके एक बाहर रखे नए चार्ज पर कितना फोर्स अप्लाई करते हैं. ये सभी चार्जेस इस पर एक्ट करने वाले फोर्स का सोर्स है, कारण है. दैट्स वाई दीज चार्जेस आर ऑफन रेफर टू एज सोर्स चार्जेस. और ये चार्ज जो किसी मैटर के ऊपर होगा, किसी पार्टिकल के ऊपर होगा, ये हमने टेस्ट करने के लिए यूज़ किया. क्या टेस्ट कर रहे हैं हम? ये कितना बड़ा फोर्स लगा सकता है, इसको टेस्ट करना चाहते हैं हम. उसके लिए हमने एक चार्ज यहाँ पे रखा है. सो दिस चार्ज इज समटाइम्स रेफर टू एज टेस्ट चार्ज. सो द फंडामेंटल क्वेश्चन दैट वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट इन दिस चैप्टर इज दैट वी विश टू फाइंड हाउ मच फोर्स अ सेट ऑफ स्टैटिक चार्जेस विल एक्सर्ट on another charge. Remember, this charge might be moving. हो सकता है किसी क्वेश्चन में ये चार्ज चल रहा हो. हमारी हम जो पढ़ने जा रहे हैं, it remains valid because we are studying effect of these static charges on some other charge. That particular test charge might be moving, it may be stationary. It makes no difference. So the source charges, charges whose effect we are studying, those charges will be stationary in this entire chapter. So this is the fundamental question that we are going to deliberate upon. And let me tell you, as far as physics is concerned, there are only two basic principles that we need to know to solve this question. Is question ke solution ke liye physics ke hisab se hame sirf do basic baatein pata honi chahiye. So there are only two fundamental principles in this chapter of electrostatics. There are only two basic fundamental principles in this chapter of electrostatics. The first basic fundamental principle, the first fundamental principle is known as Coulomb's law. And the second principle is known as principle of superposition. इट मीन्स अगर मैंने आपको ये दो बेसिक प्रिंसिपल पढ़ा दिया तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का चैप्टर एक फिजिसिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ख़त्म हो गया. पर फिर भी ये काफ़ी लेंदी चैप्टर है और हम इसको कई सेशंस में कंप्लीट करेंगे. तो बाकी के समय हम कर क्या रहे होंगे? आंसर है मैथमेटिकल सिंप्लीफिकेशन.
अलग अलग तरह के चार्ज के अरेंजमेंट के लिए उस सोर्स चार्ज के ऊपर कितना फोर्स एक्ट करेगा, इसको हम आसानी से कैलकुलेट कर सके बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में, उसके लिए हम मैथमेटिकल सिंप्लीफिकेशन कर रहे होंगे बाकी के पूरे चैप्टर में। एनीवे, लेट अस फर्स्ट लर्न व्हाट इज कूलम्स लॉ। कूलम वॉज अ ग्रेट साइंटिस्ट हु वॉज एबल टू डिस्कवर दिस प्रिंसिपल, दिस लॉ, बाय वे ऑफ एक्सटेंसिव एक्सपेरिमेंटेशन। बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करके कूलम ने ये लॉ दिया। दिस लॉ टेल्स अस अबाउट द इलेक्ट्रिक फोर्स, अबाउट द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एक्टिंग बिटवीन टू पॉइंट चार्जेस। दिस लॉ टेल्स अस द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एक्टिंग बिटवीन टू पॉइंट चार्जेस। आई एम स्ट्रेसिंग पॉइंट चार्जेस। दिस लॉ इज वैलिड ओनली फॉर टू पॉइंट चार्जेस, दैट मीन्स चार्जेस हुज स्पेशियल एक्सटेंट इज वेरी स्मॉल। ऐसे ऑब्जेक्ट के ऊपर चार्ज है, ऐसे पार्टिकल के ऊपर चार्ज है जो खुद स्पेस में बहुत जगह ऑक्यूपाई नहीं करते, दे आर जस्ट वेरी माइन्यूट पार्टिकल्स। तो दो पॉइंट चार्जेस के बीच का फोर्स क्या होता है, ये कूलम्स लॉ में लिखना बताया गया है। द लॉ सेज दैट द फोर्स बिटवीन टू पॉइंट चार्जेस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल to the product of the magnitude of the charges and is inversely proportional to the square of the distance between them. Okay, what I have written? I have said that the Coulomb's law says that the force between two point charges is directly proportional to product of the magnitude of the charges. If you have got, and it is inversely proportional to square of distance between the two charges. Let us assume we have got two charges, small q and capital Q. They are very small, they can be regarded as point charges, they are kept at a separation r. These two charges exert force on one another along the line joining them. This is I would say ki bhagwan ne hamare upar ehsaan kiya. अगर ये चार्ज इसके ऊपर इस डायरेक्शन में फोर्स लगाता तो क्या कर लेते हम, कुछ नहीं, फिजिक्स की पढ़ाई बहुत मुश्किल हो जाती शायद। पर थैंक्स गॉड, भगवान ने हमारा काम थोड़ा आसान रखा है और उन्होंने दुनिया ऐसी बनाई है कि ये चार्ज इसके ऊपर जो फोर्स लगाता है वो इन दोनों को जोड़ने वाली लाइन के अलॉन्ग ही होता है। अगर ये दोनों लाइक चार्जेस हैं तो रिपल्शन होगा और अनलाइक चार्जेस हैं तो अट्रैक्शन होगा, ऐसा हम जानते हैं। बट ये फोर्स कभी भी ऐसा या ऐसा नहीं होगा। लेट अस से स्मॉल क्यू ने कैपिटल क्यू पे दाहिनी तरफ फोर्स लगाया तो कैपिटल क्यू भी स्मॉल क्यू पे उतना ही बड़ा फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लगाएगा। कूलम्स लॉ कहता है कि ये जो फोर्स है ये प्रोपोर्शनल है दोनों चार्जेस के मैग्नीट्यूड के प्रोडक्ट के। इसका मतलब अगर एक चार्ज -2 माइक्रो कूलम है
तो भी आप उसको प्लस टू ही लिखिए, फॉरगेट अबाउट प्लस माइनस साइन, बिकॉज दिस लॉ इन दिस फॉर्म इज जस्ट टेलिंग यू द मैग्नीट्यूड ऑफ द फोर्स. ये लॉ जिस फॉर्म में अभी हमने लिखा है वो हमें सिर्फ ये बता रहा है कि ये चार्ज इसके ऊपर कितना मैग्नीट्यूड का फोर्स लगा रहा है, उसके डायरेक्शन के बारे में वो कुछ भी नहीं कह रहा है. डायरेक्शन वी ऑलवेज अंडरस्टैंड दैट इफ बोथ ऑफ देम आर पॉजिटिव और बोथ ऑफ देम आर निगेटिव इट विल बी रिपल्शन, एंड इफ वन इज पॉजिटिव अदर वन इज निगेटिव इट विल बी अट्रैक्टिव फोर्स. सो थिंकिंग दैट वे वी कैन ऑलवेज कंक्लूड वॉट द डायरेक्शन ऑफ फोर्स इज. दिस लॉ द वे वी हैव रिटन इट राइट नाउ इज जस्ट ट्राइंग टू टेल यू what will be the measurement, what will be the magnitude of the force. So the magnitude of the force is proportional to product of magnitude of the charges. So, plus 2 microcoulomb minus 3 microcoulomb, okay, write it as 2 into 3 microcoulomb into microcoulomb. And then the law says that this force is proportional to inverse of square of distance between the two charges. This simply means इन दोनों चार्ज पार्टिकल के बीच की दूरी को अगर हम डबल कर दें फोर्स विल बिकम 1/4. इन दोनों चार्ज पार्टिकल के बीच का डिस्टेंस को हाफ कर दें फोर्स विल बिकम 4-fold, इट विल बिकम 4 times द ओरिजिनल वैल्यू. एक चार्ज 2 microcoulomb है और एक 3 microcoulomb है, फोर्स एफ है. अगर एक को 1 और दूसरे को 6 कर दें तो भी फोर्स 1 सेम रहेगा. क्यों? फोर्स डज नॉट डिपेंड ऑन individual magnitude of charges, it depends on product of the two charges. Product is important. 1 into 6 is same as 2 into 3, so the force will remain same. So force is proportional to product of magnitude of the charges and force is inversely proportional to square of the distance. This together is written as the proportionality constant. Let us denote it by K. अब मैं मॉड साइन बार बार नहीं लिख रहा हूँ, लेट अस कीप इट इन बैक ऑफ आवर माइंड दैट वी जस्ट नीड टू राइट द मैग्नीट्यूड ऑफ द चार्जेस. बार बार लिखने में तकलीफ होगी इसलिए मॉड साइन नहीं लिख रहा हूँ, बट इट इज़ देयर. वी विल बी राइटिंग ओनली द मैग्नीट्यूड ऑफ द चार्जेस. के इज अ कॉन्स्टेंट, के इज अ प्रोपोर्शनैलिटी कॉन्स्टेंट एंड इट्स वैल्यू इन SI यूनिट इज (9×10⁻⁹). This K is a constant and its value in SI unit is 9×10⁻⁹. Can you please tell me, by looking at this equation, can you please tell me what should be unit of K? Give me one appropriate unit of K. Most of you have got it right. Unit of K is Newton, R is distance, so Newton into meter square divided by coulomb into coulomb, coulomb square. So unit of K is Newton meter square coulomb square, Newton meter square coulomb square. So constant K has a value of 9×10⁹ Newton meter square per coulomb square. So this relationship tells you how to write force between two static point charges. Now, as I told you that the entire physics of electrostatics is all about learning two basic principles. One is Coulomb's law and the other one is principle of superposition. Coulomb's law apparently is very straightforward and simple. But to understand this, scientists had to perform numerous experiments. It is not obvious ki nature mein do charge ke beech ka force is role ko follow karega, rule ko follow karega. Ye koi obvious baat nahi hai. बहुत एक्सपेरिमेंटेशन करके हम इस कंक्लूजन तक पहुंचे. कूलम ने किस तरह के एक्सपेरिमेंट्स करके इस लॉ को फॉर्मुलेट किया, इस पर भी हम डिस्कशन करेंगे, पर थोड़ा बाद में डिस्कस करते हैं इसको, अभी ऐसा याद करें. नाउ फिजिसिस्ट फॉर वेरियस रीजंस डोंट राइट दिस कॉन्स्टेंट के लाइक दिस. दे राइट कॉन्स्टेंट के इन टर्म्स ऑफ एट अनदर कॉन्स्टेंट एप्सिलॉन जीरो which is known as permittivity of free space. Constant K is written as (1/4πε₀). आप में से जो लोग
इस ग्रीक लेटर को पहली बार देख रहे हैं, दिस इज एप्साइलन. सो एप्साइलन नॉट, दिस सिंबल इज एप्साइलन नॉट. के इज अ कॉन्स्टेंट विच हैज बीन रिटन इन टर्म्स ऑफ अनदर कॉन्स्टेंट एप्साइलन नॉट. वैल्यू ऑफ के इज 1/4 pi एप्साइलन नॉट, वेयर एप्साइलन नॉट इटसेल्फ इज अ कॉन्स्टेंट. दिस एप्साइलन नॉट is known as electrical permittivity of free space or electrical permittivity of vacuum. This epsilon zero is known as electrical permittivity of free space. This epsilon zero is known as electrical permittivity of free space and its value is 8.85 × 10⁻¹² SI unit. Please ध्यान दीजिए मैं क्या बोल रहा हूँ. मैं ये कह रहा हूँ by way of experimentation we know that value of this constant K is 9 × 10⁹ newton meter square per coulomb square. That's fine. But this constant K is often written in terms of a new constant epsilon zero. वैल्यू ऑफ विच इज दिस, वॉट इट मीन्स इज, अगर आप इस इक्वेशन में राइट हैंड साइड के एक्सप्रेशन को कैलकुलेट करो, 1 / 4 × 3.14 × 8.85 × 10⁻¹², अगर आप इस एक्सप्रेशन को कैलकुलेट करो यू विल गेट दिस वैल्यू 9 × 10⁹. सो दिस क्वांटिटी इज नथिंग बट 9 × 10⁹ प्रोवाइडेड वैल्यू ऑफ दिस कॉन्स्टेंट इज 8.85 × 10⁻¹². इसका यूनिट क्या होगा एप्सिलॉन जीरो का? ऑफ कोर्स जो के का यूनिट है उसका उल्टा, 4 pi इज अ डायमेंशनलेस नंबर. सो डायमेंशन और यूनिट ऑफ एप्सिलॉन जीरो विल बी इनवर्स ऑफ द डायमेंशन और यूनिट ऑफ कांस्टेंट के. सो फ्रॉम देयर यू कैन राइट दैट यूनिट ऑफ दिस एप्सिलॉन जीरो कैन बी रिटन एज कूलम स्क्वायर न्यूटन मीटर स्क्वायर. फिर भी अगर आपको ऐसा अटपटा लग रहा है कि क्यों किया गया ऐसा, उस पर मैं आता हूँ. क्या किया गया अगर आपको अटपटा लग रहा है सोचने में, तो ऐसा सोचिए कि हमने आज से ऐसा कुछ डिसीजन लिया है कि हम किसी भी मैथमेटिक्स के एक्सप्रेशन में 2 को 2 नहीं लिखा करेंगे. और हम फॉर वेरियस रीजन, कई कारणों से हमने ये डिसीजन लिया है कि हम 2 को हमेशा ऐसा लिखा करेंगे. क्या कर लोगे अगर 2 को हम हमेशा ऐसा लिखना शुरू कर दें, तो क्या मैथमेटिक्स के किसी एक्सप्रेशन में कोई मीनिंग चेंज होगा? आंसर है नहीं. क्या कोई डिफरेंट आंसर आएगा किसी क्वेश्चन का? आंसर है नहीं. वी कैन ऑलवेज डू दैट. बिल्कुल ऐसे ही इस नंबर को इस डिफरेंट तरीके से लिखा गया है, पर बगैर किसी कारण के हम 2 को ऐसा क्यों लिखेंगे? कोई नहीं लिखता ऐसा जब तक कि कोई कारण ना हो. बिल्कुल वैसे ही k को हम ऐसा क्यों लिखेंगे बगैर किसी कारण के? जी हाँ, कोई ना कोई कारण तो है. सबसे सिंपल कारण यह है कि पूरे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की पढ़ाई में स्फेरिकल और सिलिंड्रिकल सिमेट्री बड़े इंपॉर्टेंट है. दैट मीन्स ज्योमेट्रिकल शेप स्फीयर और ज्योमेट्रिकल शेप सिलेंडर काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत फ्रीक्वेंटली आता है. आप आगे देखेंगे तो जब भी एक स्फीयर का एरिया, सरफेस एरिया, वॉल्यूम लिखना हो, एक सिलेंडर का सरफेस एरिया लिखना हो, तो उसमें 2 pi, 4 pi ये बड़े कॉमनली अकरिंग टर्म्स होते हैं. और जब हम के को 1/4 pi एप्सिलॉन जीरो लिख देते हैं तो कई जगहों पर ये 2 pi, 4 pi कैंसिल हो जाता है और हमें जो फाइनल फार्मूला, फाइनल एक्सप्रेशन मिलता है वो बड़ा स्मार्ट लुकिंग मिलता है. अगर हम के को ऐसा न लिखें तो आगे आने वाले कई फार्मूले बड़े गंदे से दिखेंगे, और के को ऐसा लिखने को तैयार हो जाऊं तो आगे आने वाले बहुत से फार्मूले एकदम स्मार्ट लुकिंग होंगे. तो बस आगे आने वाले फार्मूलों को स्मार्ट लुकिंग बनाने के लिए हम के को ऐसा लिखते हैं. अभी तुम ऐसा मान लो, फॉर एग्जाम्पल, आगे चलकर हमें कुछ एक ऐसा फार्मूला मिलेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड इज सिग्मा वाई एप्सिलॉन जीरो. अब अगर तुम के को ऐसा लिखने को तैयार नहीं हुए होते तो ये फॉर्मूला ऐसा दिखता, सिग्मा और एप्सिलॉन जीरो 1/ε₀ की जगह पे दिखता 4 pi k. तो ये दिखता 4 pi k सिग्मा. हम आगे बहुत आगे जाकर पढ़ेंगे कि लाइट की स्पीड का फॉर्मूला होता है, लाइट की स्पीड सी एप्सिलॉन जीरो म्यू जीरो. म्यू जीरो मैग्नेटिक परमिएबिलिटी ऑफ ए मीडियम कहलाता है. अब फिर से अगर हमने के को ऐसा नहीं लिखा होता
तो ये एप्सिलॉन जीरो की जगह हमें लिखना पड़ता 1/4 पाई के, ये बड़ा ऑड लुकिंग फार्मूला होता। तो हमारे बहुत सारे फार्मूले स्मार्ट लुकिंग हो जाएंगे सिर्फ ये बात अगर आप मान लें कि के को हम 1/4 पाई एप्सिलॉन जीरो लिखेंगे। पर इसका ये मतलब नहीं कि हर जगह हम के को 1/4 पाई एप्सिलॉन जीरो लिखते फिरें। अगर एक सिंपल कैलकुलेशन है जिसमें दो चार्ज के बीच का फोर्स निकालने को कहा गया है, तो अल्टीमेटली इस कांस्टेंट की वैल्यू ही इंपॉर्टेंट है और उसको हम के लिखें 9.10^9 लिखें, के को ऐसा न लिखें तो चलेगा यार, इट्स फाइन। तो सिचुएशन को देखकर हम डिसाइड करेंगे कि के को के ही रहने दिया जाए या इसको ऐसा लिखने का कोई फायदा है। ओके, तो कांस्टेंट के इज रिटन एज 1/4 पाई एप्सिलॉन जीरो एंड देयरफॉर द कूलम्स लॉ, फोर्स बिटवीन टू पॉइंट चार्जेस एट अ सेपरेशन आर, बिकम्स दिस 1/4 पाई एप्सिलॉन जीरो Q^r². दिस एक्सप्रेशन गिव्स यू मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स बिटवीन टू पॉइंट चार्जेस। रिमेंबर वी विल जस्ट राइट द मैग्नीट्यूड ऑफ दीज टू चार्जेस एंड वी विल गेट द मैग्नीट्यूड ऑफ द फोर्स। दिस इक्वेशन डज नॉट टेल यू अबाउट द डायरेक्शन ऑफ द फोर्स, दैट विल बी डिसाइडेड बाय लुकिंग एट द साइन ऑफ द चार्जेस। इंपॉर्टेंट थिंग, कूलम्स लॉ इज एप्लीकेबल ओनली फॉर पॉइंट चार्जेस। इट मीन्स इस डस्टर के ऊपर 3 माइक्रो कूलम चार्ज है और इस पेन के ऊपर 2 माइक्रो कूलम चार्ज है, मैं बोलूँ कि इनके बीच का फोर्स लिखो और आप लिख दें के Q^r², तो ये सही नहीं है। ये डस्टर एक पॉइंट चार्ज नहीं है, ये पेन एक पॉइंट चार्ज नहीं है जब ये एक दूसरे के इतने करीब है। लेकिन यही डस्टर और पेन अगर 2 किलोमीटर दूर हो तो भाई पेन को डस्टर पॉइंट की तरह दिखेगा, डस्टर पेन को पॉइंट की तरह देखेगा, दोनों एक दूसरे के लिए पॉइंट चार्ज हैं। उस केस में दोनों के बीच का फोर्स लिखने के लिए अगर हम ऐसा इक्वेशन यूज़ कर दें तो ठीक है ना, चलेगा। सो इट डिपेंड्स आप इसको कहाँ यूज़ करेंगे, जब पॉइंट चार्जेस का स्पेशल, जब चार्जेस का स्पेशल एक्सटेंट बहुत छोटा हो और आप उसको पॉइंट चार्ज ले सकते हैं। ये पेन और ये डस्टर पे चार्ज है, इतने पास हैं, डस्टर ने पेन पे क्या फोर्स लगाया आप कैलकुलेट करना चाहते हैं, यू कैनॉट यूज़ दिस इक्वेशन डायरेक्टली। तो कूलम्स लॉ इज़ वैलिड ओनली फॉर टू पॉइंट चार्जेस। सेकेंडली, दिस एक्सप्रेशन करेक्टली गिव्स फोर्स बिटवीन टू चार्जेस व्हेन टू चार्जेस आर प्लेस्ड इन वैक्यूम। दो चार्जेस के बीच में कोई मीडियम नहीं है तो दोनों चार्ज के बीच का फोर्स इस इक्वेशन से सही सही मिलता है, इस इक्वेशन से सही सही मिलता है। लेट अस डू फ्यू सिंपल कैलकुलेशंस बिफोर वी मूव अहेड। फाइंड फोर्स बिटवीन टू चार्जेस 1 coulomb each placed at 1 meter separation। ये क्वेश्चन मैं अभी खत्म भी नहीं कर पाया हूँ और आप में से कई लोगों ने आंसर दे दिया होगा कि तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, दो चार्ज हैं 1 coulomb 1 coulomb, इनके बीच की दूरी 1 meter, तो एक चार्ज दूसरे के ऊपर कितना फोर्स लगाएगा, आंसर इट 9×10^9 newton। 9×10^9 newton फोर्स इज इक्वल टू के Q^r². 9×10^9, बोथ चार्जेस हैव मैग्नीट्यूड ऑफ 1, डिस्टेंस इज 1 meter। सो दिस इज 9×10^9 newton। 9×10^9 newton, I don't know whether you are able to realize or not, this is an enormous amount of force। मोटा मोटी बोले तो एक हाथी का वजन 4.5 टन 4,500 kg, न्यूटन में 45,000 newton, तो ये कितना हो गया, देखो तो कितने हाथियों का वजन है इसमें, 2 लाख। 1 coulomb और 1 coulomb चार्ज के दो पार्टिकल, वो बहुत पास भी नहीं रखें, 1 meter दूर रखें, एंड द फोर्स दे आर अप्लाइंग ऑन वन अनदर इज इक्वल टू वेट ऑफ 2 lakh elephants, वेट ऑफ 2 lakh elephants, 200,000 elephants, कैन यू बिलीव दैट, देर मस्ट बी समथिंग रॉन्ग।
How can it be like that? No, it is like that only. What we need to understand is, 1 coulomb is a huge amount of charge. Daily life में दो particle, दो छोटे object और उनके ऊपर एक एक coulomb charge, ऐसा कहीं नहीं मिलने वाला, ऐसा कहीं भी नहीं मिलने वाला. So we conclude 2 things by this simple example. 1 coulomb charge is really enormous amount of charge. And second, electric force is a very strong kind of force. Electric force is really very strong kind of force. Let me tell you, कि मेरी body में से अगर आप let us say 1% electrons हटा दो, मेरा एक friend मेरे सामने खड़ा हो, उसकी body में से भी 1% electron हटा दो, अब हम दोनों की बॉडी में इतना चार्ज आ गया कि हम दोनों एक दूसरे को इतने जोर से रिपेल करेंगे, विल स्केप आउट ऑफ द ग्रेविटी ऑफ अर्थ. जी हम स्केप वेलोसिटी अक्वायर कर लेंगे, हम पता नहीं कहाँ चले जाएंगे, बट वी विल नेवर रिटर्न बैक टू द अर्थ. सच पावरफुल इज द इलेक्ट्रिक फोर्स व्हेन चार्जेस आर ह्यूज. मैंने क्या कहा, मेरे बॉडी में से 1% इलेक्ट्रॉन निकाल दो. कॉपर का चिप याद करो, उसमें से 0.01% निकाला था, बहुत छोटा सा चिप था, तो भी उसमें ऑलमोस्ट 1 मिली कूलम ऐसा कुछ चार्ज आ गया था, 0.02 मिली कूलम समथिंग लाइक दैट. तो मेरी बॉडी में से अगर 1% इलेक्ट्रॉन्स निकाल दोगे तो आई विल अक्वायर ह्यूज अमाउंट ऑफ चार्ज, मे बी फ्यू कूलम्स, और मेरे फ्रेंड की बॉडी में से भी उतना ही चार्ज निकाल दोगे तो बोथ ऑफ अस विल बी हैविंग ह्यूज अमाउंट ऑफ चार्ज. वी विल रिपल वन अनदर विथ अ ट्रिमेंडस फोर्स दैट कैन थ्रो बोथ ऑफ अस आउट फ्रॉम द ग्रेविटी ऑफ द अर्थ इनटू डीप इनटू स्पेस. Okay, but it is very difficult to remove 1% electrons from my body. ऐसा मत सोचना कि सर को ऐसा करके हम लोग क्लास से आउट कर देते हैं, नहीं ऐसा नहीं. So we learn 2 important things. First, electric force is a strong force basically. Particularly when compared to gravitational force, electric force is very strong. And second, 1 coulomb is a huge amount of charge. 1 coulomb is a huge amount of charge. Let us do one more example. Find the ratio of electric force and gravitational force between 2 electrons kept at a separation. दो इलेक्ट्रॉन किसी भी सेपरेशन पे रखें, एनी डिस्टेंस आर, वी हैव टू कैलकुलेट द रेशियो ऑफ इलेक्ट्रिक फोर्स बिटवीन 2 इलेक्ट्रॉन्स टू द ग्रेविटेशनल फोर्स ऑपरेटिंग बिटवीन देम. इट्स क्वाइट सिंपल, वी कैन डू इट. दीज आर 2 इलेक्ट्रॉन्स हैविंग चार्ज -e एंड -e, बोथ आर हैविंग मास m एंड m एंड दे आर केप्ट एट एनी सेपरेशन आर. नाउ gravitational force between them is attractive and it will have a magnitude given by g m m by r square, right? Value of g is 6.6 × 10⁻¹⁻ mass of 1 electron is 9.1 × 10⁻³³ kilogram, this is m square, and r is any distance r square. So this is the gravitational force between 2 electrons kept at separation r. Both the electrons are having negative charge, so they repel one another. Electric force will be directed opposite to the gravitational force, but the magnitude of electric force will be kqq, that means kee by r square. This is 9 × 10⁻¹⁹ × 1.6 × 10⁻¹⁹ coulomb² by r square. Now we can find the desired ratio. This divided by this, r square will get cancelled out. If you do the necessary calculations, Fe by Fg
will have order of 10 to the power 42. I am writing this from my memory. You can do the calculations yourself. दो इलेक्ट्रॉन के बीच का जो इलेक्ट्रिक फोर्स है वो दोनों इलेक्ट्रॉन के बीच के ग्रेविटेशनल अट्रैक्टिव फोर्स से ऑलमोस्ट 10 to the power 42 times स्ट्रॉन्गर है. दिस इज 10 to the power 42 times, माइंड ब्लोइंग नंबर. दिस इज अ वेरी लार्ज नंबर. सो इलेक्ट्रिक फोर्स इज टू स्ट्रांग when it is compared to gravitational force. तो ये मैं क्यों बोल रहा हूँ इतना चिल्ला चिल्ला के. इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की पढ़ाई में जब हम दो पार्टिकल पे चार्ज रखा है उनके बीच का फोर्स लिख रहे हैं तो आपके मन में कई बार ये सवाल आ सकता है कि इन दोनों मास के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स भी तो होगा, हम उसको भी अकाउंट में लें क्या. तो प्लीज़ रिकॉल दिस एग्जांपल. ग्रेविटेशनल फोर्स, इफ़ द मास इज ऑफ नॉर्मल साइज, ग्रेविटेशनल फोर्स इज अ वेरी वीक फोर्स एज कम्पेयर टू इलेक्ट्रिक फोर्स. तो दो प्रोटॉन्स के बीच का फोर्स लिख रहे हैं आप, तो भाई उनके बीच का ग्रेविटेशनल फोर्स सोचने की जरूरत नहीं है. हाइड्रोजन एटम में न्यूक्लियस के अराउंड एक इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है, न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच का फोर्स आप लिख रहे हैं, वहाँ पे दोनों के बीच का ग्रेविटेशनल फोर्स लिखने की जरूरत नहीं है. इट इज़ ऑलमोस्ट जीरो व्हेन यू कंपेयर इट विद द इलेक्ट्रिक फोर्स. सो ऐसी सिचुएशंस में हम इलेक्ट्रिक फोर्स को ही एक्सेप्ट करेंगे, लिखेंगे, और ग्रेविटेशनल फोर्सेस को इग्नोर करेंगे बिकॉज दे आर टू वीक, वेरी वीक. तो ग्रेविटेशनल फोर्स, इनफैक्ट ग्रेविटेशनल फोर्स इज द वीकेस्ट फोर्स इन नेचर. नेचर में चार तरह के जो फंडामेंटल फोर्स होते हैं उनमें ग्रेविटेशनल फोर्स सबसे कमजोर किस्म का फोर्स होता है. सो टिल नाउ वी हैव रियलाइज दैट 1 coulomb इज अ ह्यूज चार्ज एंड इलेक्ट्रिक फोर्स इज क्वाइट अ स्ट्रांग फोर्स. इट इज़ अ लॉन्ग रेंज फोर्स. दो चार्जेस के बीच की दूरी 1 meter, आधा मीटर, 20 centimeter, 50 centimeter है तो भी इलेक्ट्रिक फोर्स इनके बीच में ऑपरेट होता है. तो जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स सन और मून के बीच, सन और अर्थ के बीच ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट करता है, इतनी बड़ी दूरी होने के बावजूद भी ग्रेविटेशनल फोर्स सिग्निफिकेंट है क्योंकि मासेस बहुत बड़े. इलेक्ट्रिक फोर्स भी एक लॉन्ग रेंज फोर्स है. बाकी नेचर के जो दूसरे दो फंडामेंटल फोर्स होते हैं, स्ट्रांग फोर्स और वीक फोर्स, वो शॉर्ट रेंज फोर्स होते हैं. वो सिर्फ न्यूक्लियस के अंदर रखे हुए पार्टिकल्स के बीच में ही एक्ट करते हैं. ऐसा आपने थोड़ा सा पढ़ा है बिगिनिंग के 11th के चैप्टर में. हम इस पर थोड़ा और आगे डिस्कस करेंगे मॉडर्न फिजिक्स की क्लासेस में. अभी तो सिर्फ इतना कि इलेक्ट्रिक फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स के कंपैरिजन में बहुत स्ट्रांग होता है, बहुत स्ट्रांग होता है. ओके, कूलम्स लॉ को लेकर दो और इम्पॉर्टेंट बातें मैं यहाँ मेंशन करना चाहूँगा. फोर्स बिटवीन टू चार्जेस kept in a medium. अभी जो एक्सप्रेशन हमने लिखा है, दो चार्जेस के बीच का फोर्स ये होता है जहाँ k की वैल्यू 9 × 10⁻⁹ है. k इज 1/4π ε₀. दिस एक्सप्रेशन इज करेक्ट टू राइट फोर्स दैट वन चार्ज एक्सपीरियंसेस इन प्रेजेंस ऑफ अदर when the two charges are in vacuum, in free space. But let us assume that we have got two charges placed inside a tank of an insulating iron. एक बहुत बड़ा टैंक है जिसमें कुछ इंसुलेटिंग मटेरियल, इंसुलेटिंग लिक्विड आयल भरा हुआ है, और इस टैंक के अंदर लेट अस अज्यूम दीज आर टू पॉइंट चार्जेस प्लेस्ड एट सम सेपरेशन आर. नाउ व्हाट वी सी, दिस चार्ज इन प्रेजेंस ऑफ द अदर चार्ज डज एक्सपीरियंस ए फोर्स, बट दिस टाइम दिस फोर्स इज लेस देन द फोर्स बिटवीन द सेम पेयर ऑफ चार्जेस व्हेन दे आर प्लेस्ड इन वैक्यूम. ये दोनों चार्ज इतनी दूरी पे वैक्यूम में रखे हों तो ये एक दूसरे पे ज़्यादा बड़ा फोर्स लगाते हैं, और यही चार्ज किसी मीडियम में रखे हों तो ये चार्ज की प्रेजेंस में इस पे लगने वाला फोर्स एफ थोड़ा कम हो जाता है. इनफैक्ट अगर इन दोनों चार्जेस के बीच सेपरेशन आर है और इनके बीच का फोर्स एफ एम है, एम फॉर मीडियम, व्हेन द चार्जेस हैव बीन प्लेस्ड इन मीडियम, और एक दूसरा एक्सपेरिमेंट करें जिसमें दी टू चार्जेस आर हेल्ड एट सेम सेपरेशन
in vacuum. This time the two charges have been placed in vacuum at same separation. This is when charges are in medium. This is when charges are in vacuum. We find that this force is higher than this force. This force is higher than this force. In fact, this Fm is F naught divided by a constant number. We will write this constant as epsilon r. Epsilon r. This constant number, epsilon r, is greater than 1 and is known as relative permittivity of the medium. नहीं कंफ्यूज मत होना, मैं ये कह रहा हूं कि मान लो ये दोनों चार्ज एक दूसरे के ऊपर 4 न्यूटन का फोर्स लगा रहे हैं. लेट अस अज्यूम ये दोनों चार्ज एक दूसरे के ऊपर 4 न्यूटन का फोर्स लगा रहे हैं. जब ये स्पेस में रखें, सेम डिस्टेंस पे दोनों चार्ज को किसी मीडियम में रख दिया हमने, एक इंसुलेटिंग वायल से भरे हुए टैंक में रख दिया हमने, और अब मैं जाके देखता हूं कि इन दोनों चार्ज के बीच का फोर्स 1 न्यूटन हो गया. ये पहले 4 न्यूटन था, ये 1 न्यूटन हो गया. तो हम कहते हैं दिस फोर्स डिवाइडेड बाय नंबर 4. This 1 is equal to 4 by 4, right? So, a value of epsilon r is 4. This number 4 is a dimensionless number and it is known as relative permittivity of this medium, this aisle. Agar ye force 10 newton tha aur medium mein rakhne pe hum 5 newton paate hain, then we will say permittivity, relative permittivity of this medium is 2. So, relative permittivity of a medium is a dimensionless number. And it is always greater than 1. That means force between two charges in any medium is always less than force between them when they are placed in vacuum. Actually, aisa kyun hota hai? Iske baare mein hum aage jab dielectrics ke baare mein discuss kar rahe honge, to jyada samjhenge ki aisa hota kyun hai. Presently, hum sirf ye yaad rakhein ki is charge ke presence mein, is charge ke upar force Fm jo act kar raha hai, उसको हम ऐसा लिख सकते हैं, ये मॉडिफाइड कूलम्स लॉ आप बोल सकते हैं. देखो, दो चार्जेस अगर वैक्यूम में रखें तो उनके बीच का फोर्स ये होता है. सेम चार्जेस को अगर तुमने किसी मीडियम में रख दिया तो फोर्स क्या हो गया? दिस वैल्यू डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन आर. तो दिस नंबर डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन आर. जब दो चार्ज किसी मीडियम में रखे हों तो उनके बीच का जो फोर्स होता है वो 1/4 pi एप्सिलॉन 0 एप्सिलॉन आर क्यू क्यू बाय आर स्क्वायर के बराबर होता है. दिस एप्सिलॉन आर इज अ डायमेंशनलेस नंबर. इट इज नोन एज रिलेटिव परमिटिविटी ऑफ द मीडियम. ठीक है, एयर जो नॉर्मल एटमोसफियर है हमारा अर्थ का, एयर भी एक मीडियम है और उसकी रिलेटिव परमिटिविटी 1.0003 समथिंग लाइक दैट कुछ होती है. इट इज वेरी क्लोज टू 1 ओनली. इट इज स्लाइटली लार्जर देन 1. सो फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस हम एप्सिलॉन आर की वैल्यू एयर के लिए भी 1 ही लिया करेंगे. दैट मीन्स क्वेश्चन में लिखा होगा टू चार्जेस आर प्लेस्ड इन वैक्यूम या लिखा हो टू चार्जेस आर प्लेस्ड इन एयर, वी विल एज्यूम दैट एप्सिलॉन आर इज 1. दैट मीन्स हवा में दो चार्ज हों तो भी हम ये इक्वेशन यूज़ किया करेंगे. हवा इज एज गुड एज वैक्यूम. दिस इज वॉट आई एम सेइंग. द वैल्यू ऑफ एप्सिलॉन आर फॉर एयर इज 1.0003 समथिंग लाइक दैट. इट इज मार्जिनली हायर देन 1 एंड फॉर ऑल डेली लाइफ कैलकुलेशंस वी विल नॉट क्रिएट मच एरर बाय एज्यूमिंग दैट एप्सिलॉन आर फॉर एयर इज 1, राइट? सो किसी मीडियम में दो चार्ज रखे हों, इंसुलेटिंग मीडियम में, तो उनके बीच का फोर्स लिखने के लिए हम इस इक्वेशन को यूज़ करेंगे. यहाँ एप्सिलॉन आर मीडियम की रिलेटिव परमिटिविटी कहलाती है. नाउ अभी तक जो हमने कूलम्स लॉ को लिखा है इसमें हम दो चार्जेस के बीच फोर्स के मैग्नीट्यूड को लिखना सीख गए, पर
डायरेक्शन फोर्स का क्या होगा, ये डिसाइड करने के लिए हमेशा हमें देखना पड़ेगा कि दोनों चार्जेस लाइक चार्जेस हैं या अनलाइक चार्जेस हैं। इससे ही हम डायरेक्शन को डिसाइड कर पाएंगे। अब हम कूलम्स लॉ को वेक्टर फॉर्म में लिख लेते हैं, एक ऐसे फॉर्म में लिख लेते हैं जिसमें फोर्स का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों ही चीज़ें आ जाएं। सो लेट अस राइट कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म। ध्यान देना, कई बार मैंने आपके स्कूल एग्जाम के क्वेश्चन पेपर्स में देखा है ये क्वेश्चन पूछते हैं, राइट कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म, इन वेक्टर नोटेशन। सो दिस इज व्हाट इट मींस एक्चुअली। सपोज दिस इज अ फिक्स्ड चार्ज, देयर इज अनदर चार्ज एट अ डिस्टेंस आर फ्रॉम इट, एंड वी विश टू राइट फोर्स एक्टिंग ऑन दिस चार्ज बिकॉज ऑफ दिस। हम इस कैपिटल क्यू चार्ज के ऊपर लगने वाले फोर्स को लिखना चाहते हैं इसकी वजह से। ये भी इस पे फोर्स लगा रहा होगा, बट अभी हम सिर्फ इस पे लगने वाले फोर्स को लिखना चाहते हैं। ऐसी सिचुएशन में ये जो क्यू है ये मेरा सोर्स चार्ज है, ये कारण है इस पे फोर्स का, दिस इज सोर्स चार्ज, और ये जो कैपिटल क्यू है इसको हम टेस्ट चार्ज कह सकते हैं, राइट। इस सोर्स चार्ज की प्रेजेंस में इस टेस्ट चार्ज के ऊपर लगने वाले फोर्स को हमें लिखना है। ध्यान देना, हम सभी जानते हैं, लेट अस अज्यूम बोथ आर ऑफ सेम नेचर, बोथ आर पॉजिटिव, फॉर एग्जांपल देयर इज अ रिपल्सिव फोर्स एंड मैग्नीट्यूड ऑफ द फोर्स इज गिवन बाय कूलम्स लॉ, के क्यू क्यू बाय आर स्क्वायर। डन। नाउ लेट अस अज्यूम दैट आर कैप इज अ यूनिट वेक्टर डायरेक्टेड फ्रॉम सोर्स चार्ज टू द टेस्ट चार्ज। आर कैप इज अ यूनिट वेक्टर डायरेक्टेड फ्रॉम सोर्स चार्ज टू द टेस्ट चार्ज। राइट, आर कैप दिस रेड वेक्टर हैज अ मैग्नीट्यूड ऑफ 1 एंड इट इज डायरेक्टेड फ्रॉम सोर्स चार्ज टू द टेस्ट चार्ज। इस चार्ज की वजह से इस पे लगने वाला फोर्स इस यूनिट वेक्टर आर कैप की डायरेक्शन में, इस लाल वेक्टर की डायरेक्शन में, और इसका मैग्नीट्यूड इतना है, तो ऐसे वेक्टर को हम क्या लिखेंगे? ऐसा कोई भी वेक्टर, मैं आपको याद करा दूं, आई कैप एक यूनिट वेक्टर है एक्स डायरेक्शन में। अब एक्स डायरेक्शन में 4 मैग्नीट्यूड का वेक्टर है तो उसको क्या लिखते हैं? 4 आई कैप। एन कैप एक यूनिट वेक्टर है, इसकी डायरेक्शन में 3 मैग्नीट्यूड का कोई वेक्टर है तो उसको हम क्या लिखते हैं? 3 एन कैप। तो आर कैप एक यूनिट वेक्टर है और इसी की डायरेक्शन में एफ मैग्नीट्यूड का एक फोर्स है, तो उस फोर्स वेक्टर को हम क्या लिखेंगे? मैग्नीट्यूड इनटू आर कैप। ये नंबर है, मैग्नीट्यूड ऑफ द फोर्स एक नंबर है, सो मेनी न्यूटन्स, 50 न्यूटन है मान लो ये, तो 50 आर कैप। दैट इज हाउ वी विल राइट दैट फोर्स। सो इन वेक्टर नोटेशन फोर्स एफ कैन बी रिटन एज के क्यू क्यू बाय आर स्क्वायर इंटू आर कैप। प्लीज रिमेंबर दिस आर इन द डिनोमिनेटर इज सिंपली दिस डिस्टेंस, इट इज मैग्नीट्यूड ऑफ दिस लेंथ, इट इज अ पॉजिटिव नंबर ऑफ कोर्स, एंड दिस आर कैप इज अ यूनिट वेक्टर डायरेक्टेड फ्रॉम दिस सोर्स चार्ज टू द टेस्ट चार्ज, राइट। कई बार आप सोर्स चार्ज से टेस्ट चार्ज को जोड़ने वाले इस कंप्लीट वेक्टर को आर लिख सकते हो। देखो, सोर्स चार्ज से टेस्ट चार्ज को जोड़ने वाली इस पूरे वेक्टर को अगर हम आर बोलें, तो प्लीज ध्यान देना, आर कैप क्या हुआ?
R cap is complete vector R by magnitude of R. वो ड्राइंग अगर कंफ्यूजिंग हो गई है तो यहां फिर से बना दूं, इससे इसको जोड़ने वाला वेक्टर अगर R है और इस डायरेक्शन में वन मैग्नीट्यूड का वेक्टर अगर R कैप है, तो वन मैग्नीट्यूड का वेक्टर इस वेक्टर R की डायरेक्शन में कैसे लिखेंगे? वेक्टर डिवाइडेड बाय इट्स ओन मैग्नीट्यूड गिव्स अ यूनिट वेक्टर इन द डायरेक्शन ऑफ द वेक्टर। वेक्टर को खुद के मैग्नीट्यूड से डिवाइड करने से क्या मिलता है हमें? उसी की डायरेक्शन में एक यूनिट वेक्टर। सो दिस R कैप कैन बी रिटन एज वेक्टर R अपॉन R। Therefore, the expression of this force becomes KQQ R square R by R, vector R by magnitude of R, which can be written as KQQ R cube into vector R. ये expression, final expression क्या बोल रहा है? के क्यू क्यू बाई आर क्यूब, आर क्यूब मतलब ये डिस्टेंस, इस डिस्टेंस का क्यूब, मल्टीप्लाई दिस विद वेक्टर आर। व्हाट इज वेक्टर आर? वेक्टर ऑब्टेन्ड बाय जॉइनिंग सोर्स चार्ज टू द टेस्ट चार्ज। दिस एक्सप्रेशन गिव्स यू द फोर्स वेक्टर दैट दिस टेस्ट चार्ज एक्सपीरियंसेस इन प्रेजेंस ऑफ दिस सोर्स चार्ज। इस सोर्स चार्ज की वजह से इस टेस्ट चार्ज पे लगने वाले फोर्स वेक्टर को हम ऐसा लिख सकते हैं, पर ध्यान दीजिए इसको आप ऐसा लिखें या ऐसा लिखें, व्हाटएवर, दोनों बिल्कुल एक ही चीज़ें हैं। पर एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा, व्हेन यू आर राइटिंग कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म, इफ़ एट ऑल यू आर राइटिंग कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म, इफ़ यू आर यूजिंग दिस एक्सप्रेशन, देन मेक श्योर दैट यू राइट दीज टू चार्जेस विथ साइन। मेक श्योर दैट यू राइट दीज टू चार्जेस विथ साइन। आपको दोनों चार्ज को साइन के साथ लिखना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए ये -2 माइक्रोकूलम है और ये 3 माइक्रोकूलम है, +3 माइक्रोकूलम। यहाँ साइन के साथ लिखिए -2 माइक्रोकूलम +3 माइक्रोकूलम। सो दिस नंबर विल बिकम निगेटिव। लेट अस से ये कैलकुलेट करने से एक नंबर आया, लेट अस से 50 फॉर सिंपलिसिटी, -50, बिकॉज वन ऑफ द चार्ज इज पॉजिटिव एंड द अदर वन इज निगेटिव। सो -50 इंटू वेक्टर आर, या यहाँ पे आया माइनस एक नंबर 30 इंटू आर कैप, ऐसा कोई नंबर आया, तो इट विल इंप्लाई दैट दिस फोर्स इज ऑपोजिट टू यूनिट वेक्टर आर कैप, या दिस फोर्स इज ऑपोजिट टू दिस वेक्टर आर। तो अगर इनमें से एक चार्ज पॉजिटिव और एक चार्ज निगेटिव है और आपने साइन के साथ यहाँ चार्ज को सब्स्टिट्यूट किया है, तो ये नंबर निगेटिव होगा, फोर्स विल बी -50 आर, समथिंग लाइक दैट, विच विल इंडिकेट कि इसकी वजह से इस पर जो फोर्स लग रहा है उसका डायरेक्शन आर वेक्टर के ऑपोजिट है, दैट मीन्स अट्रैक्टिव फोर्स। तो ये इक्वेशन अट्रैक्शन रिपल्शन इसको भी समझ जाएगा अगर आप चार्जेस को विथ साइन सब्स्टिट्यूट करेंगे। सो वेन एवर यू आर यूजिंग कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म, मेक श्योर दैट यू सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ चार्जेस विथ साइन। सब्स्टिट्यूट वैल्यूज ऑफ क्यू एंड क्यू विथ प्रॉपर साइन। इन दोनों चार्ज की वैल्यू को विद साइन सब्स्टिट्यूट कीजिए, ये इक्वेशन ऑटोमेटिकली आपको फोर्स वेक्टर के बारे में बताएगा। इसके बाद आपको अलग से नहीं सोचना है कि फोर्स अट्रैक्टिव है रिपल्सिव है, ये इक्वेशन सब कुछ समझ लेगा। एक छोटे से एग्जांपल से मैं आपको ये समझा देता हूँ। सपोज 1 माइक्रोकूलम चार्ज is kept at a point having coordinates 1,2 meter and there is a 2 microcoulomb charge kept at a point having coordinates 4,6 meter, right? Find, rather I would make one of these charges as negative, let this be -2 microcoulomb. Find force on -2 माइक्रोकूलम चार्ज, ठीक है भाई, ये 1 माइक्रोकूलम का चार्ज है, ये हमारा सोर्स चार्ज हो गया क्योंकि इसकी वजह से इस पर फोर्स लिखना है। इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हैं, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हैं 1,2। एक दूसरा पॉइंट जिस पे ये चार्ज रखा है, दूसरा चार्ज
माइनस 2 माइक्रोकूलम, इसके कोऑर्डिनेट्स हैं 4.6 मीटर, राइट। इस चार्ज की वजह से इस पे फोर्स लिखना है। मैं ब्लाइंडली कूलम्स लॉ को फॉलो कर सकता हूँ इस फॉर्म में जो आपको अच्छा लगता है आप फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे वेक्टर आर का मतलब क्या है? वेक्टर आर इज अ वेक्टर ऑब्टेन्ड बाय ज्वाइनिंग दिस सोर्स चार्ज टू दिस टेस्ट चार्ज। इस पॉइंट से इस पॉइंट को जोड़ने वाला वेक्टर कैसे लिखते हैं हम? एक्स टू माइनस एक्स वन आई कैप, वाई टू माइनस वाई वन जे कैप, फोर माइनस वन आई कैप प्लस सिक्स माइनस टू जे कैप, दिस इज थ्री आई कैप प्लस फोर जे कैप। वॉट विल बी दिस लेंथ, वॉट विल बी मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर आर? मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर आर, जिसको आप ऐसा भी लिख सकते हैं या सिंपली आर लिख सकते हैं, दिस मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर आर वी ऑल नो इज गिवन बाय अंडर रूट थ्री स्क्वायर प्लस फोर स्क्वायर विच इज इक्वल टू फाइव मीटर, विच इज इक्वल टू फाइव मीटर। अब आप डायरेक्टली वैल्यूज को यहां सब्स्टिट्यूट कर सकते हो। यू नो द वेक्टर आर, यू नो द मैग्नीट्यूड ऑफ आर, यू नो द वैल्यूज ऑफ टू चार्जेस, यू नो द वैल्यू ऑफ क्यू। या आप अगर आप इसको इस फॉर्म में लिखना चाहते हैं तो भी आप ऐसा लिख सकते हैं। आपको वेक्टर आर पता है, वेक्टर आर का मैग्नीट्यूड पता है, इस वेक्टर आर की डायरेक्शन में वन मैग्नीट्यूड का वेक्टर आप कैसे लिखेंगे? हाउ विल यू राइट यूनिट वेक्टर? ऑब्वियसली वेक्टर आर डिवाइडेड बाय आर। वेक्टर आर थ्री आई प्लस फोर जे डिवाइडेड बाय फाइव, थ्री आई प्लस फोर जे डिवाइड बाई फाइव, ये यूनिट वेक्टर आर कैप है। एंड कूलम्स लॉ सेज दैट फोर्स इज इक्वल टू के क्यू क्यू बाय आर स्क्वायर इंटू आर कैप। के क्यू क्यू बाय आर स्क्वायर इज मैग्नीट्यूड ऑफ द फोर्स एंड इट इज एक्टिंग अलॉन्ग दिस यूनिट वेक्टर आर कैप, सो मैग्नीट्यूड ऑफ द फोर्स इंटू यूनिट वेक्टर गिव्स द फोर्स वेक्टर। लेट अस डू द कैलकुलेशन। 9 इंटू 10 रेज टू द पावर 9 इंटू स्मॉल क्यू कैन बी रिटन एज 1 माइक्रोकूलम, 1 इंटू 10 टू द पावर माइनस 6, कैपिटल क्यू कैन बी रिटन एज माइनस 2 माइक्रोकूलम, 10 रेज टू द पावर माइनस 6 डिवाइडेड बाय आर स्क्वायर दैट इज 5 स्क्वायर इंटू यूनिट वेक्टर आर कैप। सो दिस गिव्स द मैग्नीट्यूड ऑफ द फोर्स एंड वी कैन राइट 3 आई कैप 4 जे कैप 5। जस्ट बाई सिंप्लीफाइंग दिस यू विल बी एबल टू राइट द फोर्स वेक्टर। इट विल बी 2 इंटू 9 18 डिवाइडेड बाई 25। इस 5 को भी यहाँ ले लेते हैं, इट विल बिकम 125। 9 टू जा 18, 5 विद अ माइनस साइन, 10 टू द पावर माइनस 6, 10 टू द पावर माइनस 6, 10 टू द पावर 9, सो दिस 10 टू द पावर माइनस 3, 3i प्लस 4j न्यूटन। यू कैन राइट इट इन अ मच बेटर फॉर्म, डू इट योरसेल्फ। सो दिस हाउ यू विल बी एबल टू कैलकुलेट द फोर्स। दिस फोर्स वेक्टर अप्रोप्रिएटली गिव्स द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फोर्स एक्टिंग ऑन दिस चार्ज बिकॉज ऑफ दिस चार्ज। आपको अपनी तरफ से यहाँ कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। दिस इज ऑल दैट वी विल स्टडी इन कूलम्स लॉ राइट नाउ। देर वॉज वन मोर बेसिक प्रिंसिपल दैट आई वॉज टॉकिंग अबाउट, जस्ट लेट मी मैंशन इट क्विकली एंड वी विल बी इन अ पोजिशन टू सॉल्व मैनी प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन कूलम्स लॉ। बेसिकली that simple principle, not simple, rather it is obvious, that trivial obvious principle is known as principle of superposition. हमें वो principle obvious लगता है पर scientists लोगों को नहीं लगता। उन्होंने उसको check किया, verify किया और जब वो उनकी सोच के हिसाब से सही निकला तब उन्होंने उसको माना कि हाँ ये principle nature में उभे होता है। that principle is known as principle of superposition. In a very simple statement, I can say that force between two charges
does not get affected by presence or absence of a nearby charge or charges. Force operating between two charges does not get affected by presence or absence of any third charge in the immediate vicinity. These are two charges again, small q, I have written q1, and let us say this is our test charge capital Q. This source charge is exerting force on this capital Q test charge. Let me write this force as F1. What I am trying to say is, if we bring a new charge Q2 over here, another source charge over here, the action of this charge on this charge does not change. Ye charge padosi ho ya na ho, in dono ke beech ka force nahi badalta. Ye charge is pe jitna force laga raha tha abhi bhi lagayega. Now let us assume for the time being that Q1 is not there. Forget about Q1. Only Q2 is the source charge present, and it is applying a force on capital Q, and the force is F2. Only Q2 exerts a force F2. Now if Q1 is kept here, will F2 change? Answer is no, it will not change. So Q2 apna force lagata rahega, Q1 apna force lagata rahega. How much force this charge will experience? It will experience the resultant of these two forces, vector sum of these two forces. Just for being very general, I am showing presence of third charge also. If Q3 alone is present and it exerts a force F3 on capital Q, then this charge will continue to apply that force. Does not matter whether Q1 and Q2 are there or not. So if all these three source charges are present, then how much total force this test charge will experience? The answer is F1 plus F2 plus F3, vector sum. Remember, vector sum, force is a vector. So if F1, F2 and F3 represent forces due to Q1, Q2 and Q3 individually in absence of others on capital Q. If F1, F2, F3 vector represent forces due to Q1, Q2, Q3 individually on capital Q, then the resultant force on capital Q in presence of all three source charges is vector sum of F1, F2 and F3. F1, F2, F3 represent forces on capital Q because of Q1, Q2 and Q3 individually. Then the resultant force on capital Q in presence of all three source charges will be vector sum of F1, F2 and F3. That means effect of one charge gets superimposed over the effect of other charges. एक चार्ज F1 इसके ऊपर एक फोर्स लगा रहा है, दूसरा चार्ज रखने से इसका असर इसके ऊपर ऐड हो जाता है, सुपर इम्पोज हो जाता है. सो फोर्सेज आर एडिटिव. दिस इज वॉट बेसिकली प्रिंसिपल ऑफ सुपर पोजिशन टेल्स यू. इट इज़ वेरी ट्रिवियल. आपको मैं नहीं बताऊँ तो भी आप खुद समझ जाते हैं, बट नेचर को ऐसा ही होना चाहिए था, जरूरी नहीं था. वंस अगेन थैंक्स गॉड कि उन्होंने दुनिया ऐसी बनाई है. अगर दुनिया ऐसी होती कि ये चार्ज इसके ऊपर 25 न्यूटन का फोर्स लगा रहा है और पड़ोस में इसको रखने से इन दोनों के बीच का फोर्स बदल के 18 न्यूटन हो गया, तब तो फिजिक्स बहुत ही मुश्किल हो जाती. अभी जितनी है उससे कहीं ज़्यादा कठिन. तो हम आज के अपने डिस्कशन को यहीं ख़त्म करते हैं. होप
यू एंजॉयड दिस लेक्चर. नेक्स्ट सेशन में हम कूलम्स लॉ और प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन को यूज़ करके कुछ एग्जांपल्स करेंगे. थैंक यू.